नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रकाश और एक बार फिर से हाजिर हैं म्यूजिक दुनिया सारेगामा यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज आपके लिए लेकर एक नई जानकारी फिर से हाजिर हैं। तो दोस्तों आज हम आपको बताएंगे इस हारमोनियम में, डमी पर्पज़ हारमोनियम में कई बार क्या होता है हमारे हारमोनियम्स में, एक तो रीड्स हम बजाते रहेंगे थोड़ी लेट से प्ले होती है। नज़दीक दिखाओ थोड़ा सा, देखिए हम लोग हवा मार रहे होते हैं, पहले हवा निकलती है, बजती तो है। ये मैं डेमो पर्पज़ बता रहा हूँ, बाकी इसकी सारी रीड सही बजती हैं। जैसे ये तो प्रेस करते ही बज रही है, लेकिन ये थोड़ा लेट बज रही है। बाकी सारी रीड इसकी टाइम पे बज रही है। ये मैंने आपको दिखाने के लिए डेमो पर्पज़ में ऐसा इसमें प्रॉब्लम जनरेट किया है। देखो लेट बज रही है। अच्छा, एक तो ये प्रॉब्लम हो गई। दूसरी प्रॉब्लम है, जनरली आपकी बहुत सारी रीड्स में ऐसी आवाज़ आती है, अमूमन आपने सुनी होगी अपने हारमोनियम में। तो आज लाइव मैं आपको इसको ठीक करके बताऊंगा। एक तो रीड का लेट, सामने लाओ कैमरा। एक तो रीड का लेट बजना, आप की प्रेस कर देते हो और रीड बजती नहीं है, एक वो प्रॉब्लम। दूसरी प्रॉब्लम वाइब्रेटिंग होना, बबलिंग की आवाज़ आना रीड से, तो उसको हम ठीक करेंगे। आइए दिखाइए। मैंने इसको पहले से खोल के रखा है वीडियो शॉट करने के लिए। इसको खोल लेते हैं। मैं पहले गिन लेता हूँ प्रॉब्लम किस किस में है। देखो एक ये इसमें बबलिंग है, ये लेट प्ले हो रही है, तो इसके कारण मैं आपको गिना देता हूँ। सबसे पहले हमने क्या करना है, पहले हम बबलिंग को ठीक करेंगे। जो उसमें डबल डबल आवाज़ आ रही है, इको टाइप का बन रहा है, डबल कर की आवाज़ हो रही है, उसको मैं आपको बताता हूँ। पहले आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन में ये देख लीजिए, ये सॉफ्टवेयर है साउंड सेट, इस टाइप का ट्यूनर होता है। वो ट्यूनर एक डाउनलोड कर लेंगे और इसको खोल लेंगे। मैंने पहले से ही खोल के रखा है। इसका बॉक्स खोलेंगे और 7 नंबर की रीड थी वो, यहाँ से गिनेंगे। नज़दीक लाओ आप, ये मैं आपको इसकी मदद, 1 2 3 4 5 6 7 नंबर की रीड में आपको एक कागज़ के अखबार के टुकड़े से 7 नंबर की रीड को, एक रीड को आप बंद कर देंगे। मैंने एक रीड को बंद कर दिया। अब मैं चेक करूँगा इसका रेंज। क्या इसमें दिखाओ, मोबाइल दिखाओ। ट्वेंटी के आसपास है, AB 20। अब हम दूसरी रीड को चेक करेंगे, उसका स्केल क्या है। नजदीक दिखाओ, वहाँ दिखाओ। अभी उसकी सेकंड रीड प्ले होगी, इसको दिखाओ, नजदीक लाओ। यानी कि ये बहुत चढ़ी हुई है दोस्तों। अगला सप्तक का AB की बजाय ए बज रही है इसमें। ये देख लीजिए आप, 40 से ऊपर कूद रहा है, आप स्केल 50 से ऊपर जा रहा है, ये देख लीजिए। तो इसका मतलब मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको वापस 30 पर लाना है, यानी कि इसको उतारना पड़ेगा मेरे को। तो मैं आपके सामने अभी उतार के दिखाता हूँ। ये मैं अपने उपकरण ले लेता हूँ, देसी उपकरण। नज़दीक से दिखाइए, ऐसे कर लूँगा। 1 2 3 4 5 6 7। मुझे 7 नंबर रीड को उतारना है क्योंकि ये ज़्यादा चढ़ी हुई है। तो मैं क्या करूँगा, इसके नीचे ऐसे घुसाऊँगा और ये तिकोरा की मदद से आप इसको सबसे पीछे की साइड में घिसूँगा इसको, और मैंने उसको उतने स्केल में करना है जितनी फर्स्ट रीड है। अब देख लेते हैं। मोबाइल को फिर से रखेंगे ऊपर। अभी 30 आया है, 10 और उतारना पड़ेगा, अभी थोड़ा सा और उतारना पड़ेगा। कहाँ है वो? हाँ, यहाँ दिखाओ। इसके नीचे फंसाएंगे इसको और थोड़ा सा और घिसेंगे हल्का सा। और इसको ऐसे देखेंगे, ठीक है।
अभी हम फिर से चेक करते हैं। ये देखो दोस्तों, लगभग आसपास आ गया है, 20 या 15 के आसपास है। अभी हम उसको निकाल लेते हैं, इस अखबार को जो हमने बंद कर रखी थी रीड। अब हम दोनों रीडों को प्ले करेंगे एक साथ। ये देख लीजिए, ये जो कर की आवाज़ थी वो बंद हो गई है। आप देख पा रहे हैं दोनों रीड चालू हैं, दोनों रीड हटा दी मैंने। वहाँ दिखाओ, अखबार से कोई दोनों रीड खुली हुई है। अभी आपके सामने कर हो रही थी, अभी कोई कर की आवाज़ नहीं है। अच्छा, अभी सेकंड इसमें प्रॉब्लम ये है, ये लेट देखो, एक दर्शक की सामने लाइए। एक दर्शक ने, एक हमारे जो यूट्यूब देखते थे चैनल, उसने बताया था कि सर मेरे जो रीड्स में जो तार सप्तक की रीड है, जनरली प्रॉब्लम तार सप्तक में होती है। तार सप्तक के जितने भी तार सप्तक की रीड्स लगी हुई हैं वो थोड़ी लेट से बजती हैं। मैं प्रेस करता हूँ उसके बाद बजना शुरू होती हैं। तो मैंने सोचा कि हो सकता है ऐसे बहुत से हमारे तमाम दर्शकों की ऐसी प्रॉब्लम हो सकती है। तो उसमें प्रॉब्लम क्या है ये मैं आपको भी बताने जा रहा हूँ। वो प्रॉब्लम मैंने ठीक कर दी। अभी हम करेंगे ये लेट से क्यों बजती है। यहाँ से गिन लेंगे, नज़दीक लाओ। 1 2 3 4 5 6 7 8 नंबर की रीड है, लेट से बज रही है। ये मैंने डमी आपको दिखाने के लिए रखी है। तो हम इसकी रीड्स को गिन लेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 नंबर की रीड है। इसमें करना क्या है दोस्तों, इसमें दो चीज़ें हैं। अगर तार सप्तक के जो रीड्स के जो छेद हैं वो बहुत सकड़े होते हैं, उनमें जगह गैप बहुत कम होती है और उनको वाइब्रेशन करने के लिए जगह कम मिलती है। तो होता क्या है, उसमें दो उपाय है। एक तो मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि जो लखदाना है उसका पेस्ट बना के साइड में लगा देंगे, यहाँ पे पूरा पैक कर देंगे। अगर पैक वो है और उसके बाद भी आ रही है तो होता क्या है, जनरली ये यहाँ का जो ये वाला हिस्सा है ना, ये ज़्यादा उठा हुआ रहता है। और जब ज़्यादा उठा रहता है, नज़दीक दिखाओ थोड़ा सा, जब ज़्यादा उठाव रहता है, ये देखो ये उठ रहा है, तो इसमें नीचे से आवाज़ आती रहती है। इसमें वाइब्रेशन नहीं होता, लेट से होता है। होता तो है लेकिन लेट से होता है। नीचे कर लो। तो हम इसको थोड़ा सा क्या करेंगे, इस जगह से हल्का सा 1 2 3 4 5 6 7 8 हल्का हल्का सा इसको ऊपर से प्रेस कर देंगे, यानी कि उसका मुंह को थोड़ा छोटा कर देंगे। मुंह उसका बड़ा हो रखा है, इस वजह से इसमें हवा वाइब्रेशन करने में थोड़ी टाइम ले रही है। अब हमने इसका मुंह हल्का सा इस रीड कवर कर देते हैं, हल्का हल्का सा आसानी से प्रेस कर देंगे। अब आपको मैं बताता हूँ। अभी भी थोड़ा डिले है, हल्का सा डिले है। और 1 2 3 4 5 6 7 8 ये तो ठीक है, इसकी वजह से डिले हल्का सा। हाँ अभी करेक्ट होगा, ये देख लो। कम से कम हवा के देखो, आपको थोड़ी हवा दी है, फिर भी देखो। तो हमने दोनों प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर दिया। एक तो इसमें वाइब्रेशन की आवाज़ आ रही थी, वो नहीं आ रही है। एक ये डिले बज रही थी, देखो। तो दोस्तों ये दोनों प्रॉब्लम हमारे दर्शकों को हमने ठीक करके बताई। मुझे उम्मीद है कि आपके हारमोनियम में भी इस तरह की प्रॉब्लम रही होगी या होंगी, तो आप उसको घर पर ठीक कर सकते हैं। छोटी छोटी चीज़ों के लिए हम रिपेयर शॉप पर जाकर काफ़ी खर्चा भी आता है उसमें ठीक करने में, और जो हम चाहते हैं वो हो नहीं पाता है, क्योंकि बहुत से मैकेनिक्स होते हैं, बहुत से कारीगर होते हैं, वो नहीं जानते हैं, इन सब चीज़ों पर ध्यान नहीं देते हैं, और जनरली हम लोग फेस कर रहे होते हैं। तो आप अपने से कैसे रिपेयर कर सकते हैं, हम उन बारीकियों को आपको बताते हैं। तो कैसी लगी ये वीडियो आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं, और आप अपने हारमोनियम खुद से ठीक करें। अगली वीडियो में इसी तरह की जानकारी लेकर फिर आपसे मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।